या अली मदद, अलवाइज अबू अली, वाइज नंबर 100, 5th of March 1994, लैलतुल कद्र, वाइज इन द फर्स्ट मीटिंग मजलिस एट नॉर्थ मैनकोर जमात खाना। آتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا
وَمَا تَقْدِمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوا عِندَ اللَّهِ هُوَ خَيْرًا خَيْرًا وَأَعْظَمَ أَجْرًا وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهِ غَفُورٌ اللهم صل على محمد المصطفى وآل محمد المصطفى إلى قيامة. قرآن شریف کی تلاوت ہوئی اسی کے اوپر میں تھوڑا سی چرچا کروں گا. مولانا حضرت امام پہ سے بات کروں گا. اللہ تعالیٰ نے انسان کو دنیا میں بھیجا, اس کی ساری خدائی کی, اس کی کریشن کی جتنی بھی اس نے اپنی کاریگری رکھی بنانے کے اندر, اس نے بیسٹ کاریگری انسان کے اندر رکھی. خدا کی تمام کریشن میں جو ہیومن برین ہے وہ سب سے اعلیٰ درجے کی خدا تعالیٰ کی کاریگری ہے. خدا اپنے چہیتے انسان کے لیے بہت سی چیزوں کا بندوبست کر چکا ہے, یہاں تک کہ اس کو حق رستے کے اوپر قائم رکھنے کے لیے اس نے نبی بھیجے. کوئی زمانہ ایسا خالی نہیں کہ انسان کی ہدایت کے لیے خدا نے بندوبست نہیں کیا ہو رہے. جس طرح ایک بچہ پیدا ہوتا ہے, اگرچہ وہ بچہ باپ کا ہے لیکن ماں نے اس کو پیدا کیا ہے, اور ماں کے پاس وہ رہتا ہے, ماں اس کو بڑا کرتی ہے, اس کو ٹرین کرتی ہے, اس کے سکھ دکھ کا خیال رکھتی ہے, کس طرح کھانا, کس طرح بیٹھنا, کس طرح منہ صاف کرنا اور اپنی پرسنل ہائیجین کس طرح سے کرنا, یہ سب ماں سکھاتی ہے. اور پھر جب وہ بچہ تیار ہوتا ہے جوان ہونے کے نزدیک, تو پھر وہ ماں سے دور ہٹ جاتا ہے اور باپ کے نزدیک زیادہ رہتا ہے. یہی بچہ جو 24 گھنٹے کے اندر 12 گھنٹے تو ماں کی گود میں گزارتا ہے, اب وہ جب ماں کے نزدیک آتا ہے تو ماں کہتی ہے جا باپ کے پاس, یہاں گھر میں کیا کرتا ہے. لیکن جس طرح ماں نے اس کو بڑا کیا, باپ اس طرح بڑا نہیں کرتا. باپ کی ٹریننگ زندگی گزارنے کے لیے ہے. میں نے ایک ایگزامپل دی ہے, جب اس دنیا کے اندر نیا نیا انسان پیدا ہوا, علم نہیں تھا, خدا نے اس کو سکھانے کے لیے نبی بھیجے, اور جو نبوت ہے وہ ماں کا درجہ ہے. جس طرح ماں محبت کرتی ہے, دکھ سکھ اٹھاتی ہے, اس کی غلطیوں کو نظر انداز کر دیتی ہے, اس طرح سے یہ جو نبی پیغمبر ہوئے انہوں نے انسان کے اندر اس کو ہدایت دینے کے لیے بڑے دکھ اٹھائے. 1,24,000 نبی بھیجے, لیکن ہمیں معلوم نہیں کہ 1,24,000 نبیوں کا نام کیا تھا. 96 نبیوں کے پروفٹ کے نام ہم کو بائبل اور قرآن میں سے ملتے ہیں. 5, 10, 20 اور ہم کو مل جاتے ہیں کہ جو قرآن بائبل میں نہیں ہیں. مثال کے طور پہ گوتم بدھ ہے, جس کو امام سلطان محمد شہزاد نے پروفٹ آف اللہ کہا,
इसी तरह से हिंदुस्तान के अंदर और चाइना के अंदर जो नूरानी हस्तियां थी, हम उनको भी पैगंबर और प्रॉफिट के दर्जे पे लेते हैं। ईरान में ज़ोरास्ट्र हुआ, चाइना में कन्फ्यूशियस हुए, हिंदुस्तान के अंदर राम कृष्ण के साथ और भी बहुत से ऐसे ऋषि मुनि थे, जैसे कि वशिष्ठ मुनि थे, विदुर व्यास थे। तो खुदा ताला ने हर नेशन के अंदर, हर कौम के अंदर हिदायत करने के लिए, इंसानों को रास्ते पर रहने के लिए अपने नबी भेजे। एक भी मुल्क, एक भी नेशन खाली नहीं। अल्लाह ताला कुरान में कहता है कि एक भी नेशन ऐसी नहीं कि जिसके अंदर मेरी तरफ से हिदायत करने वाले नबी नहीं गए। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नबूवत खत्म हो गई, माँ का काम खत्म हो गया, वही बंद हो गई, लेकिन हिदायत बंद नहीं हुई, नबूवत स्टॉप हो गई। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं, वो कुरान पाक में भी है कि वो खातिमुल मुरसलीन, खातिमुल अंबिया है, और हमारे गिलानों में भी है कि नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो आखिरी नबी है। शमस ने गर्भियों के अंदर इसका जिक्र किया है और भी गिनानों में है। नबूवत खत्म हो गई, वही का सिलसिला बंद हो गया, लेकिन हिदायत बंद नहीं हुई, क्योंकि जितनी ये जरूरत है कि बच्चा पैदा होवे और स्कूल एज तक वो माँ के पास रहता है, इससे ज्यादा ये जरूरी है कि वो बाप के पास बैठ के अपनी जिंदगी गुजारने के गुर सीखे। रसूल अकरम के जमाने तक जब दुनिया के अंदर कल्चर और सिविलाइजेशन इंसान के साथ साथ बड़ा हुआ, वो इस हद और लेवल पे आ गया कि अब नबूवत की जरूरत नहीं, अब उसको इमाम की जरूरत है कि बाप की तरह उसको हिदायत करे। बाप उसको चेक लिख के कहता जा बैंक में दे, मगर बाप ये नहीं कहता कि तू इधर से जाना उधर से जाना, बैंक में यूं लिखना बैंक में ऐसा लिखना, ये उसके ऊपर छोड़ा था। वो सिर्फ हुक्म करता ये करो, और अगर नहीं पता लगता तो फिर उसको हिदायत करता है। इमाम का यही काम है, इमाम हमें हिदायत करता है। और ये जो हिदायत है वो दुनियावी भी होती है, दीनी भी होती है। नबियों की हिदायत भी ऐसी ही थी। मोहम्मद रसूलुल्लाह वो नबी हैं, मैंने हैं कहा प्रेजेंट टेंस के अंदर, क्योंकि नबी आज भी हयात है। मस्जिद के अंदर जाओ कभी कभी, कभी जाया करो जुमे की नमाज पढ़ने के लिए, ये देखने के लिए कि उम्मत मोहम्मदी कैसी है और कौन है। जब नमाज खत्म हो जाती है तो वो आप बैठ के जब दुआ मांगते हैं ना, तो वो बोलने वाला यानी नमाज पढ़ाने वाला सलाम फेरता है और प्रेजेंट टेंस के अंदर बोलता है अस्सलामु अलैका या अय्युहन नबीयो, आपके ऊपर या नबी करीम हमारा सलाम होवे। ये प्रेजेंट टेंस है, पास्ट टेंस नहीं। यानी वो नबी को हयात और जीता समझते हैं, इसलिए उसको वो सलाम प्रेजेंट टेंस में कहते हैं। और ये हकीकत है, नूर नबूवत हमेशा कायम है, नूर इमामत हमेशा कायम है। नबी रसूल पाक मोहम्मद 40 बरस की उम्र के अंदर डिक्लेयर किया कि मैं अल्लाह का नबी हूं, रसूलुल्लाह हूं, मानो कि अल्लाह एक है और मैं उसका रसूल हूं। ये पहली हिदायत थी, एक अल्लाह है और मैं उसका रसूल हूं। ये जो मुशरिकीन थे मक्का के अंदर, जो काफिर थे, वो काफिर भी थे मुशरिक भी थे। मुशरिक इसलिए थे, वो खुदा को मानते थे, काफिर खुदा को नहीं मानता। अगर के उसको अरब जबान के अंदर मुलहिद कहते हैं, इलहाद था यानी नास्तिकवाद था। लेकिन ये मोस्टली जो अरब थे वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे, यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जो फर्जंद सबसे बड़े हजरत इस्माइल जो थे ना, उनकी औलाद में से ये अरब हैं। और इसराइली जो हैं वो हजरत इसहाक की औलाद में से हैं।
तो इनके अंदर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो तरीके थे वो थे तो जरूर, लेकिन रस्ते के अंदर उन्हें मिशन और तबलीग न मिली, इसके लिए वो खराब हो गए, बुत परस्त हो गए, मूर्ति पूजने लगे, खुदा को मानते थे। लेकिन ये भी कहते थे कि साथ साथ हमारे दादा परदादा जो है ना, उनकी मारिफत से हम खुदा की इबादत करते हैं। क्या पता कि वो दादा परदादा मुसलमान थे, काफिर थे, नेक थे, बुरे थे, इसलिए उनको मुशरिकीन कहते हैं, शिर्क करने वाले, खुदा के साथ भागीदार बनाने वाले, खुदा को मानते थे। लेकिन जब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कहा कि मैं अल्लाह का रसूल हूं, तो उन्होंने ये नहीं माना। वो कहते हम ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह के ऊपर झगड़ा था। और याद रखो दीनदारों, कोई भी मुसलमान मुसलमान नहीं हो सकता, भले वो अल्लाह को एक मानता है, लेकिन जो ये नहीं कहता कि मोहम्मद रसूलुल्लाह, तब तक वो मुसलमान नहीं है। तो इस्लाम के अंदर ईमान लाना मोहम्मद का नाम जरूर है, ये बहुत जरूरी है। मोहम्मद के नूर से खुदा ने तमाम सृष्टि पैदा की, लेकिन जब हिदायत आई तो लोगों के लिए हिदायत आई, मोहम्मद के मुंह से उनको सिखाने के लिए खुदा ताला ने कुरान पाक नाज़िल किया। एक दिन रसूल अकरम बैठे हैं, ठंडी थी, हुजूर ने एक ब्लैंकेट की तरह कपड़ा ओढ़ा हुआ था, और आप इसी तरह खुदा ताला की याद में थे। नबुवत जाहिर करने से पहले भी रसूल अकरम इबादत ही किया करते थे, तो वही नाजिल होती है ये सूरतुल मुज़म्मिल जो है ना, ये 73rd सूरा है कुरान पाक की। ऐ कंबल ओढ़ के बैठे हुए, यानी रसूल अकरम को खुदा ताला इशारा करता है, रात को उठो, थोड़ा सा आधी रात पार रात थोड़ा सा उठ के खुदा को आहिस्ता आहिस्ता याद करो। नबी करीम तो याद करते थे, लेकिन नबी के ऊपर ये वही नाजिल हुई, और नबी ने लोगों को कहा कि देखो ये वही नाजिल हुई है, उठा करो। वो लोग कि जो नबी के इर्द गिर्द ज्यादा रहते थे, जिनको नबी करीम नमाज और रोजे के अलावा और भी कुछ सिखाया करते थे, उनको इस बात का शौक था, और वो लोग पूछते थे। मेजॉरिटी मुसलमान जो थे नबी करीम के जमाने के अंदर, अपने वफात पाई लगभग 5 लाख आदमी मुसलमान हो चुके थे। अरे लगभग 1.25 लाख जितने तो नबी के साथ आखिरी हज करने के लिए गए, 1,20,000, और बाद में 1,40,000 लिखा है, तो बाल बच्चे तो नहीं गए थे सब साथ। 5 लाख मुसलमान रसूलुल्लाह की हयात में हो गए, लेकिन बहुत मुट्ठी भर से थोड़े से कि जो नबी के साथ बैठ के पूछा करते थे, या नबी ये नमाज हमने पढ़ी है, क्या इसके अलावा और भी कुछ है, तो नबी उनको ऐसी हिदायत दिया करते थे। ये वो लोग थे कि जिनको खाने पीने की कोई परवाह नहीं थी, बच्चे बड़े हो गए थे, खेतर वगैरह के या बकरियां गाय जो कुछ भी उनके ऊंट थे वो उनको संभाल दिया, बच्चे बड़े होके अपना अपना काम कर रहे थे, ये रिटायर्ड थे, और ये सारा दिन तकरीबन नबी के पास रहते थे। यहां तक कि एक दफा अल्लाह ने ये हुक्म भेजा कि अरे मुसलमानों, नबी भी इंसान है, तुम थोड़ी देर के बाद उसके चले जाया करो, हर वक्त उसके पास मत बैठे रहो। कुरान पाक में आया, तो फिर ये लोग चले जाते थे, ताकि नबी करीम कुछ पर्सनल मैटर्स भी होते हैं। ये वो लोग थे कि जिनको नबी सिखाया करते थे। अब ये सूरह मुज़म्मिल जो है, इसमें खुदा ताला ने यहां से स्टार्टिंग किया कि रात को उठो और आहिस्ता आहिस्ता रेगुलर फॉर्म के अंदर तुम पढ़ा करो। ये जो आम मुसलमान है वो जहां भी लफ्ज कुरान आता है तो इस किताब को ले लेते हैं। अरबी जबान के अंदर जो लफ्ज कुरान है उसका मतलब पढ़ना, सारा कुरान पढ़ने के लिए है। लेकिन यहां जो खुदा ताला ने कहा है कि तुम आहिस्ता आहिस्ता रतलिल कुरान, यानी कि रेगुलर
रिदमिक फॉर्म के अंदर पढ़ो। मैंने अभी 2 घंटे पहले नौट जमा खानी के अंदर समझाया कि आमतौर पर जो कुरान पाक पढ़ा जाता है वो खुदा की वही जरूर है, लेकिन यहां जो चीज कहने की बात होती है कि वो आहिस्ता आहिस्ता शेर के रिदमिक हालत के अंदर पढ़ो, ये बैतुल ख्याल की तरफ इशारा है। और कॉलम सकीमा जो है ना उसके अंदर ये खुदा का इशारा है कि मैं थोड़े टाइम के बाद यानी जल्दी ही तुम्हारे ऊपर एक वजनदार लफ्ज वर्ड कॉल सेंटेंस में कुछ देने वाला हूं। ये इशारा है मदीने में जाने का भी और मदीने के अंदर मुसलमानों को इबादत सिखाने की तरफ ये इशारा है। ये मक्की सूरा है, मक्का में उतरी, इसके बाद हिजरत हुई और यहां पर छुप छुप के इबादत होती थी क्योंकि दुश्मन बहुत थे। इन दुश्मनों से आराम के साथ बैठ के इबादत करने का चांस मौका ढूंढने के लिए खुदा ने कहा अब तुम हिजरत करो तो 13 बरस की नबूवत का जमाना खत्म हुआ, यानी 13वें साल नबी पाक ने वाका छोड़ा, मदीने चले गए। और यूं ही मदीने पहुंचे तो 11 बरस के अंदर क्या से क्या रन हो गया, बेहिसाब मुसलमान हुए, बेशुमार हुए, नई नई शरीयत आई, नए नए हुक्म आए। और हकीकत के अंदर सबसे इम्पोर्टेंट जो फैक्टर है मदीने का तो वो यही हिदायत वगैरह थी। उनके लिए सारी ऑर्गेनाइजेशन बना दी, लॉज बनाए उनके लिए, जिंदगी गुजारने की बातें आ गई और साथ साथ इबादत की बातें भी आई। तो ये इबादत किस तरफ ये इशारा था कि आहिस्ता आहिस्ता जैसे कि हम सांस लेते हैं सबने सांस के साथ हम कहते हैं या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह, ये इबादत करने का ये तरीका इस जगह है कि तुम आहिस्ता आहिस्ता रिदमिक फॉर्म में खुदा का जिक्र करो, उसको याद करो और जो कुछ भी तुम अपनी रोजी कमाओ उसके अंदर तुम दो, यानी इशारा है दसवें ज़कात की तरफ। खुदा ने इसी सूरा के अंदर आखिरी 20वीं आयत के अंदर फरमाया है कि तुम खुदा को कर्जा दो। अरे खुदा को कर्जे की क्या जरूरत है, थोड़ा कुछ उसने को बिल्डिंग बनानी है या कोई ब्रिज बनाना है, मगर यहां कर्जे का मतलब ये है कि तुम उसको दो तो वो दुगना तिगना चौगना के लाख गुना करके तुम्हें वापस दे रहे हैं। यहां कर्ज का मतलब ऐसा लोन नहीं कि जैसे हम लोगों के पास कर्ज मांगते हैं अपनी जरूरत को पूरा करने के लिए, खुदा लायताज है उसको कोई जरूरत नहीं है, मगर हमको कहा गया कि तुम खुदा के रास्ते में कुछ दो, बीज डालो तो तुम्हें फल मिले ना, इसलिए खुदा कहता है कि तुम खुदा को कर्ज हंसना दो। हंसना कहते हैं भलाई वाली बात को, नेक बात को, वर्ड हसन का मतलब ही नेक है। तो खुदा ताला कहता है खुदा को याद करो, उसके जिक्र करो, उसके नाम का दसवन दो अपनी रोजी में से और खुदा को कर्ज हंसना दो, यानी दसवन तो वो बिल्कुल ऑब्लिगेटरी है, इसके अलावा अपनी ऑब्लिगेशन पूरी करने के बाद महज उसकी मोहब्बत के लिए तुम कुछ खर्च करो। हम हजर इमाम की जो मेहमानी करते हैं ये कर्ज हंसना है कि जो एक लेके हमें सवालत वापस देता है। मेहमानी लाजिम नहीं है हमारे ऊपर, दसवन लाजिम है। दसवन न देने से हम गुनहगार होते हैं क्योंकि हमने एक बेसिक प्रिंसिपल तोड़ा, लेकिन अगर हम मेहमानी न भी दें उसमें कोई खराब नहीं, कोई आयब नहीं, देना है तो दो अपनी बरकत के लिए, क्योंकि मेहमानी जो है ना वो हमारी मजहबी ऑब्लिगेशन के अलावा इसके उपरांत है जिसमें से हमारी मोहब्बत जाहिर होती है कि हम अपने इमाम को कुछ खिलाएं। मदीने की औरतें मुसलमान अपने घरों में जब कुछ पकाती थी तो छोटी सी प्लेट बड़ी सी प्लेट जैसी उनकी तौफीक, वो अपने बच्चों के साथ या शौहर के साथ या कोई घर के मेंबर के साथ नबी करीम के घर भेजते थे। आपको तो मालूम है कि नबी पाक की ऐसे टाइम 9 बीबियां रहती थी, यूं तो हुजूर ने शादियां 11 की और बाद रिवाज के हिसाब से 13 शादियां भी की, लेकिन ऐसे टाइम नबी के पास 9 बीबियां थी और आप हर रोज एक एक बीवी के उजरे में जाया करते, सबके मकान 7 थे, रूम थे, तो इन सब के घरों में
جب بھی نبی اس کے گھر گئے اس کے گھر گئے تو مدینے کی عورتیں کچھ پکا کے نبی کے پاس مہمانی کے طور پہ بھیجا کرتی تھی، کہ جو سلسلہ آج بھی ہمارے ہاں جاری ہے کہ ہم اپنے گھروں میں جو پکاتے کھاتے ہیں اس کو کھانے پینے سے پہلے مولا کی مہمانی بھی کرتے ہیں، یہ محبت کا ایک اصول ہے۔ تو سورۃ المزمل جو ہے اس کے ساتھ ہی دوسری جو سورہ ہے سورۃ المدثر اس کے بعد آتی ہے، اس کے اندر بھی انہیں چیزوں کا ذکر ہے، عبادت، بندگی، رات کو اٹھ کے عبادت کرو، ساری رات سونے کے لیے نہیں ہے۔ آج کی زندگی ایسی ہو چکی ہے کہ ہم رات کے 10-12 بجے تک جاگتے ہیں، بعض آدمی تو رات کے 2 بجے تک جاگتے ہیں پھر 12 بجے تک سو جاتے ہیں، یہ کوئی زندگی نہیں ہے۔ رات کو جو آدمی جلدی سو جاتا ہے وہ صبح اٹھ بھی سکتا ہے، لیکن ایک اور بات میں آپ کو کہوں، میری زندگی کی بہت سی ایسی چیزیں کہ جو ایکسپیرینس کے اوپر آئی ہوئی ہیں وہ یہ ہے کہ جو آدمی رات کے اجاگرے بہت کرتے ہیں 99% میں آپ کو کہتا ہوں کہ اگر کوئی آدمی 8-10 برس تک اجاگرے کرتا ہے اس کو لازم ہارٹ کی ٹربل ہوئے گی، کیونکہ ہارٹ رات کے اجاگرے کو محنت سے برداشت کرتا ہے۔ خدا نے جو طریقے بتائے ہوئے ہیں کہ رات کو سو جاؤ اور رات آرام کرنے کے لیے ہے، وہ حقیقت ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھو کہ آدھی رات سے پہلے جو آرام اور نیند ملتی ہے اس کا ایک کلاس دوسری رات کے 2 گھنٹے کے برابر ہے، یعنی جو آدمی پہلے 2 یا 3 گھنٹے سو جاتا ہے، 9 یا 10 بجے سو جائے، تو اس کو 2-3 گھنٹے جو ملتے ہیں وہ پچھلی رات کے 4-5 گھنٹے کے برابر ہے۔ میرا ذاتی ایکسپیرینس ہے، اس لیے بہت ضروری ہے خاص طور پہ عبادت کرنے والوں کے لیے کہ جتنا بن سکے آدھی رات سے پہلے سو جاؤ، 10 بجے 10:30 بجے سو جاؤ، صبح اٹھو، مولا کو یاد کرو۔ ہم اسماعیلی لوگوں کا جو مذہب ہے نا، یہ شریعت کے پرنسپل کے اوپر نہیں ہے، حالانکہ ہم شریعت کو مانتے ہیں، ہمارا مذہب روحانی مذہب ہے، اور اس روحانی مذہب کے حساب سے دینداروں ہم کو روحانیت کی طرف زیادہ نظر کرنی چاہیے۔ میرا مولا نہیں کہتا کہ تم دنیا چھوڑ دو، وہ تو کہتے بیلنس رکھو، دنیا میں بھی آگے بڑھو، دین میں بھی آگے بڑھو، ایسا نہیں ہے کہ یو فورس ایک ون فار دی اگر، امام فرمایا ایسا مت کرنا، محض دنیا کے ہی ہو کے جانے اور یہ بات بندگی ہم کو پتا ہی نہیں ہوگئے، ایسا نہیں۔ آج کا جو میسج ہے 354 ڈیز ہیں ان اسلامک کیلنڈر کے حساب سے، اس میں آج یہ بڑے سے بڑی رات ہے۔ اس بڑی رات کے اندر ساری رات مطلع الفجر صبح کی پو پھوٹے یعنی روشنی نکلے وہاں تک اللہ کہتا ہے کہ اس رات کی برکت ہی برکت ہے، رحمت ہی رحمت ہے۔ آج جو کچھ بھی اس رات کے اندر مانگو تو خدا اس کو پورا کرتا ہے، اسپرٹ اور اس کے اینجلس جو ہیں وہ زمین کے اوپر اس کی طرف سے رحمت برکتیں لے کے نازل ہوتے ہیں، ساری رات فرشتے نازل ہوتے رہتے ہیں، اور خاص طور پہ ان کے لیے کہ جو عبادت گزار ہیں اور خدا کو یاد کرتے ہیں۔ تو اس لیے دینداروں آج کی رات عبادت کرو، اپنی روحانی ترقی کے لیے دعا مانگو، اللہ کا ذکر کرو، نوانون جو اس کے ایٹریبیوٹس ہیں ان کے اندر جتنے بھی آپ کو نام یاد آ سکتے ہیں اس کی تصدیق کرو، اللہ، وہاب، علی، سمد، رحیم، رحمان، حنان، منان، ودود، رب، ایسے کتنے ہی خدا کے نام ہیں۔ ان ناموں کے اندر جو پاور ہے وہ پاور ہمیں ملتی ہے، اور اس کا فائدہ اٹھاؤ۔ آج کی رات محض خدا کی وخان کرو، دعائیں مانگو تو صبح کی دعا کے بعد دعائیں مانگو، مگر آج کی رات محض اس کا ذکر کرو، خوب ذکر کرو۔ ایک پاٹ بولتا ہوں، آواز میری بند، ذکر جاگو، بندگی مانگو، ذکر کرو الہی، خرید سوندر گت نہ میلا، حاضر بیٹھا سہیر تیرا، سونا بھرے بھرے رہا
तेरा साहेब कभी ना सोवे, तुझे सोना क्यों भावे रे, तेरा सोना भले मौला आपकी नेक उम्मीदें पूरी करे, जार बातों में नूर की बख्शिश करे, बदियों बुराइयों से दूर रखे, शैतान को दूर रखे, इबादत बंदगी का शौक देवे, फरमान बरदार मोमन बनाए, वफादार मोमन बनाए, दिन दुनिया की नियामतें देवे और अपने जिक्र और अपनी मोहब्बत की तोहफे देवे। मौलाना हज़रत इमाम ज़हर बातुन दिला नसीब करे।